हेलो गाइस, वेलकम बैक टू मेरी वेंचर्स। मैं वापस घर आया हूँ। हम लोग का समर वेकेशन स्टार्ट हो गया है, तो मेरा घर आके लाइक 5 दिन हो गया होगा। 5 दिन से यहाँ पे लगातार बारिश हो रहा है, तो कहीं घूम भी नहीं पा रहा हूँ। एनीवे गाइस, मैं फिर से एक ब्लूटूथ स्पीकर लिया हूँ, तो आज हम इसी का अनबॉक्सिंग करेंगे। तो ये है पार्सल, इसको मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। तो ये जो ब्लूटूथ स्पीकर का नाम है मीफा A10 प्लस। तो यहाँ पे थोड़ा दिखाओ इसका डिस्क्रिप्शन। मीफा ब्लूटूथ स्पीकर, और इसका जैसे कि आप लोग को बताया, ये प्रोडक्ट का नाम है A10 प्लस, और इसका प्ले टाइम है 16 आवर्स, और ये 12 वाट का स्पीकर ऐसे मेंशन किया है। तो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है गाइस, क्योंकि मैं दूसरा जो रिव्यू देखा था ये स्पीकर का, तो उसमें मैं वो लोग मेंशन किया है कि 20 वाट है, लेकिन यहाँ पे शायद ये गलती से मेंशन किया होगा, और साइड में भी यही बताया 12 वाट। चलो आगे देखते हैं मैनुअल में क्या लिखा है। और इसका IP रेटिंग है 56। तो चलिए इसको खोलते हैं। तो गाइस, ये रहा स्पीकर। तो यहाँ पे ये है उसका ब्रांड का नाम मीफा, और यहाँ पे लिखा है जस्ट एंजॉय एनीवे। ये प्लास्टिक रेपर हटाते हैं। सो हियर इट इज, एक सुंदर सा और सिंपल सा पैकेजिंग में है, ब्लैक एंड येलो में। और यहाँ थोड़ा देखते हैं, वही उसका प्रोडक्ट नेम वगैरह है, और यहाँ पे गैस लिखा है MRP 2990। लेकिन मैं इसको एक ऑफर में मिला था फ्लिपकार्ट में, ये बिग सेविंग डेज में, तो 2400 में लिया। सो हियर वी गो। ऑलराइट गाइस, तो ये रहा स्पीकर। चलिए निकालते हैं। ये भी एक प्लास्टिक पैकेजिंग के साथ। चलिए इसके साथ और क्या क्या है वो देखते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स है। ओहो, तो गाइस ये है उसका लैनियार्ड, इसको अटैच करने के लिए, मतलब कैरी करने के लिए। और ये है टाइप C चार्जिंग केबल, और साथ में क्या क्या है। ओके, और एक 3.5 mm वाला ऑक्स, और एक यूजर मैनुअल। तो इसमें देखते हैं एक्चुअल में इसका जो वाटेज है कितना वाट का है। यहाँ पे इसका इंस्ट्रक्शंस कैसे उसको ऑपरेट करते हैं। ऑलराइट, कहाँ है इसका फीचर्स। ऑलराइट, सो गाइस ये देखिए, यहाँ पे ये जो उसका आउटपुट पावर है 20 वाट। दैट मीन्स आई वाज राइट। तो ये 20 वाट का स्पीकर है, लेकिन जो इसका फ्लिपकार्ट और अमेजोन में जो मार्केटिंग है वो गलत डिस्क्रिप्शन दिया है 12 वाट बोल के। एनीवे गाइस, सो लेट्स ट्राई आउट द स्पीकर। तो गाइस ये जो मैं अनबॉक्सिंग वीडियो बना रहा हूँ, तो इसको बनाने का ये रीज़न था क्योंकि मैं भी ये स्पीकर लेने से पहले यूट्यूब में सर्च करके देखा था कि कुछ इसका रिगार्डिंग रिव्यू है क्या, लेकिन इंडिया का एक भी मुझे रिव्यू नहीं मिला यूट्यूब में। तो शायद मेरा ये जो वीडियो है ये जो प्रोस्पेक्टिव बायर्स है जो इसको लेना चाहते हैं, तो उनको मतलब मदद करेगा। क्योंकि जो भी हम नया प्रोडक्ट लेते हैं पहले उसको हम लोग जानने का मन होता है, उसका रिव्यू देखने मन होता है, ताकि हम एक अच्छा मतलब परचेज डिसीजन ले सकें। तो आई होप दिस वीडियो विल हेल्प टू दोज हु आर इंटरेस्टेड इन बाइंग दिस स्पीकर। तो गाइस ये रहा स्पीकर, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे दूसरा कलर मिला। मैं तो ब्लैक कलर ऑर्डर किया था, तो यहाँ पे ये रेड कलर आ गया। अभी इसका जो रिटर्न डेट था वो तो पार हो ही गया, सो आई हैव टू कीप इट दिस विथ मी। तो यहाँ पे ये देखिए एक सुंदर सा ग्राफिटी है, और यहाँ पे उसका लोगो मीफा का, और पीछे ये उसका जो आयो कंपार्टमेंट। तो चलिए पहले इसको खोल के देखते हैं क्या क्या है। तो गाइस थोड़ा लाइटिंग पोर हो रहा होगा, सो प्लीज़ बियर विद दैट, क्योंकि अभी शाम होने लगा है, लाइक टाइम अभी 5 बजने वाला है। तो यहाँ पे ये देखिए एक 3.5 mm ऑक्स इनपुट है, और ये USB। तो हम लोग USB मतलब जो फ्लैश ड्राइव है उससे भी हम लोग सॉन्ग्स प्ले कर सकते हैं। और नीचे में ये देखिए एक ये
SD कार्ड स्लॉट भी है, तो डायरेक्ट हम SD कार्ड से प्ले कर सकते हैं। और इधर है टाइप सी चार्जिंग स्लॉट, और यहाँ पे उसका बटन लेआउट गाइस, ये है माइक, और यहाँ पे उसका पावर बटन। और ये जो गाइस बटन है ये लूप के लिए, जब हम लोग कोई भी मतलब गाना प्ले करेंगे USB या ये माइक्रो SD कार्ड स्लॉट से, तो एक ही गाना को अगर हम रिपीट सुनना चाहते हैं तो इसको हम ये लूप वाला बटन से हम लोग गाना को लूप कर सकते हैं। और ये रहा ब्लूटूथ बटन, और ये प्ले पॉज, और ये वॉल्यूम अप एंड डाउन यहाँ पे। और तो गाइस, और साइड में ये देखिए 2 इधर पैसिव बेस रेडिएटर्स है। इसमें 3 बेस रेडिएटर है, पीछे भी एक, हाँ इधर पीछे भी एक है। तो ऑल टोटल मतलब 2 यहाँ पे ड्राइवर्स है, और इधर 2 बेस रेडिएटर और पीछे मतलब यानी 3 बेस रेडिएटर्स है। ओके, सो लेट्स पेयर दिस अप। ओके, और गाइस ये देखिए यहाँ पे उसका 4 सक्शन काप्स दिया है। तो ये देखिए जब हम लोग इसको फ्लैट ऐसे सरफेस में प्लेस करेंगे तो ये पूरा टाइटली होल्ड करता है ताकि ये स्पीकर स्टेबल रहे। तो ये देखिए, और उठाने से ऐसे साउंड आता है। तो ये फीचर मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो ये स्पीकर मतलब गिरने का चांसेस ही नहीं होगा। ओके, सो फाइनली स्पीकर टर्न ऑन हो गया। सो लेट्स कनेक्ट इट। तो गाइस फाइनली ये पेयर अप हो गया। अभी कुछ 2-3 गाना प्ले करके आप लोग को सुनाएंगे। यहाँ पे आपको तो प्योर साउंड आउटपुट तो नहीं मिलेगा, लेकिन एक मतलब अंदाजा तो हो जाएगा ये कैसा साउंड करता है। I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Send the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. चलिए अभी एक दूसरा सॉन्ग प्ले करके देखते हैं। Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold.
'cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold, 'cause I can't move on till I let go. ओके गाइस, दैट्स ऑल। हमने इसका साउंड टेस्ट किया तो साउंड मतलब डिसेंट है, थोड़ा बहुत लाउड भी है, मतलब 21 रेटिंग के हिसाब से, और क्लैरिटी वाइज भी ठीक है। बेस उतना भी पांची नहीं है लेकिन सफिशिएंट है और सही लगा गाइस। चलिए इसका लैनियार्ड को लगा के देखते हैं। इसको कैरी करने में ये मदद करेगा या कहीं टांगने में। तो गाइस ये रहा, और लुक्स वाइज तो काफी शानदार है, बट आई गॉट बी डिसअपॉइंटेड बिकॉज आई हैड ऑर्डर द ब्लैक कलर। मुझे ब्लैक कलर ज़्यादा पसंद था, लेकिन अभी क्या करेगा, इससे सेटल होना पड़ेगा। अभी रिटर्न डेट भी पार हो गया। सो गाइस दैट वाज इट। इस वीडियो में हमने ये ब्लूटूथ स्पीकर का अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर किया, और इसको परचेस करने का मेरा ये रीजन था कि ये जो ब्रांड है मिफा काफी मतलब पॉपुलर हो रहा है अभी वर्ल्ड में। एक चाइनीज ब्रांड है जो कि बहुत वैल्यू फॉर मनी स्पीकर्स बनाते हैं। इसका 2-3 मॉडल्स है, वाइल्ड बॉक्स, वाइल्ड रोड और A90, तो काफी हिट हो रहा है वर्ल्ड में। तो इस वजह से मैं बहुत ही क्यूरियस था मिफा का स्पीकर चेकआउट करने के लिए। तो पर्सनली मुझे वाइल्ड बॉक्स बहुत पसंद आया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो इंडिया में अवेलेबल नहीं है। तो मैं सर्च किया ये फ्लिपकार्ट और अमेजोन में कि मिफा का क्या स्पीकर अवेलेबल है, तो यही एक स्पीकर मुझे अच्छा लगा, A10 प्लस। तो दैट वाज द रीजन बिहाइंड परचेसिंग दिस स्पीकर। और गाइस और एक रीजन भी है कि ये माइक्रो SD भी सपोर्ट करता है, तो मुझे एक स्पीकर जरूरत था जो कि मतलब माइक्रो SD से हम लोग प्ले कर सकें, क्योंकि मुझे प्रीलोडेड सॉन्ग्स प्ले करने का मन था, बार बार फोन यूज करने का मन नहीं था। इस वजह से एक मैं काफी समय से ढूंढ रहा था एक माइक्रो SD सपोर्ट वाला स्पीकर। सो गाइस दैट वाज इट। अगर आप लोग को ये स्पीकर पसंद आया और जो मन में सोच के रखा था कि मुझे A10 प्लस लेना है, तो इसके लिए ये वीडियो काफी हेल्पफुल होगा, क्योंकि मैं जैसे बताया अभी तक मतलब इंडिया का कोई भी ये स्पीकर का मतलब अनबॉक्सिंग और रिव्यू वीडियो नहीं था। सो आई बिलीव दैट दिस विल हेल्प दोज प्रोस्पेक्टिव बायर्स। सो दैट्स ऑल गाइस, आई होप यू एंजॉयड वाचिंग द वीडियो। थैंक यू, सी यू इन माय नेक्स्ट ब्लॉग।